तेबे फुल जोश रे माड़ी आसुची यश सामुद्रिक झड़ यश बालेश्वर आउ भद्रक मझिरे लैंडफॉल करने नहीं सबुआडे सतर्क सूचना आगकू पूर्णिमा थिबारु विपद बढ़िबार आशंका करा जाउछि। पाणीपाग विभागर प्रेस रिलीज अनुसार बंगोपसागर सृष्टि होइतिबा बात्या प्रभाव में राज्यर 15टी जिले में पवन आउ वर्षार प्रभाव अधिक रहिबो। तेबे संपूर्ण खबरटी जानिबा पई भिडियोटी को शेष पर्यंत देखंतु। आउ जदि ता पूर्व आम चैनल चंदन ओडिया को एपर्यंत सब्सक्राइब करनाहांती तो एबे ही सब्सक्राइब कर दियंतु आउ पाखरे थिबा बेल आइकन टी को दबाई दियंतु आगु केमती बात्या संबंधी अधिक अपडेट खबर सर्वप्रथम जानिबा पई। तेबे बंगोपसागर सृष्टि होइतिबा सामुद्रिक झड़ यश अति उग्र रूप धरी स्थलभाग आड़े मुहाउथुबा बेले यह राज्यर 15 जिला को प्रभावित करिवो। अवश्य उत्तर ओडिशा रे यह स्थलभाग छुईबो और सेठारे यार प्रभाव बेसी रहिबो, किंतु बात्या यशर प्रभाव में राज्यर 15 जिले में पवन और वर्षार आशंका रही। राजधानी भुवनेश्वर और कटक रे सर्वाधिक घंटा प्रति 110 किलोमीटर बेगर पवन बहिबो बोली भुवनेश्वर पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पूर्वानुमान करा जायछि। तेबे पाणीपाग विभागर प्रेस रिलीज अनुसार बंगोपसागर सृष्टि होइतिबा बात्यार प्रभाव में राज्यर 15टी जिला यथा जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा, भद्रक, बालेश्वर, पुरी, गंजाम, खोर्धा, कटक, जाजपुर, मयूरभंज, केन्दुझर और सुंदरगढ़, देवगढ़ और अनुगुल एवं ढेंकानाल जिले में पवनर गति अधिक रहिबो। 25 तारिख अर्थात आज अपराह्न जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा, भद्रक, बालेश्वर और पुरी जिले में पवनर गति 60 ରୁ 90 किलोमीटर बा ताठारू अधिक रहिबो। एही समय गंजाम, खोर्धा, कटक, जाजपुर और मयूरभंज जिले में पवनर गति 40 ରୁ 60 किलोमीटर रहिबो बोली पाणीपाग विभाग आकलन करिछि। आउ सेहीपरि आज संध्या ठारू पवनर गति धीरे धीरे वृद्धि पाई राति रे और 26 तारिख भोर समय रे जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा, भद्रक और बालेश्वर जिले में सर्वाधिक घंटा प्रति 120 किलोमीटर ରୁ 185 किलोमीटर पर्यंत पवन बहिबार संभावना रही। सेहीपरि मयूरभंज जिले में 100 ରୁ 145 किलोमीटर बेगर पवन बहिबो। एही अवधि रे खोर्धा, कटक, पुरी और जाजपुर जिले में मध्य पवनर गति घंटा प्रति 80 ରୁ 110 किलोमीटर रहिबो। तेबे बात्या प्रभाव में इस समस्त 15 जिले में वर्षा हेबार थिबा बेले 26 तारिख सकाळरू 27 तारिख सकाळ पर्यंत बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, कटक, मयूरभंज, केन्दुझर और ढेंकानाल जिलार विभिन्न स्थान में अति प्रबल वर्षा हेबो बोली पाणीपाग विभाग सतर्क कराइछि।